तब बाबा जी बतौलन ये बेटा ये सुना सुना काके के खोजत होगा कहाँ के रहे वाला होगा कहे गढ़ गौरा के रहे वाला पीर लोरी के हीरे के बेटवा पीर लोरी के बेटवा भोरी हमार भाई आई पिंडदान करे आई काशी नगरी में बाबा हेरा गइलन हमार बड़का भैया हुआ हम देवाई चंदाई के उनकर भाई कहे सचो में तार भैया कैसन रहना गोरा रहना लंबा सा रहना कहे हमार भैया 7 फीट के दूर रहना हो भैया के दूध पी के बाबू हमार सियान कैले रहन हां तब वो है भोरी के रहना जब सुगनी सुग्गा बनाए के ले गई हो बाबा ध्यान लगुलन तो बतावत हो का बतौलन अंतरा के लाइन बा सुगनी बनाए सुग्गा ले गई उड़ाई सुगनी बनाए सुग्गा ले गई उड़ाई अभी न हो लड़ाई ना भैया भेटाई अरे गर्मी संभाल तब बोले जानवा अरे गर्मी संभाल तब बोला मर्दनवा अरे मुनिवर से हंस के पवला हो कबर मारी पीर अजन्म वाला हो कबर मारी पीर हाँ बेटा सही बात है लाल तोरे भैया के सुगनीपुर के राजा सुरजापति राजा के बिटिया सुगनी जादूगरनी बड़ी थे वही दिन आई वो पिंडा पारे आई अपने पूर्वजन की वही में मना भाई गए और सुगनी बना के ले गई चुरा के ले गई लो चन्ना डाल के दिन भर कुटकुटाओ तो राती में शेष सुआओ था भैया हमार बजल हे बाबा कहे तो उन लोग भेड़ा बन जाइबा वैसे ही मत जइया गुस्सा के देवाई चंद्राई के को बात कर टेरी के बोलबा अरे मोरे राम सुरई है कैसे भैया के भौजी सुरई है कैसे भैया के भौजी अरे गर्दन कदे भरोसा झुका इलाहाबादी लोग कैसे गावलन पूर्व ही आप लोगों ने बाराती सुन ली है तब चुरई है कैसे भैया के का कहला तू चुरा के ले गई है हाँ बेटा देवाई चंद्राई अहिरे के बेटवा हुआ उबाल तैयार है खून में लेकिन बेटा शांति से काम करी है कहे बाबा जी का करे भाई कहे हम कुछ उपाय देते ही
आई उपाय ले जाके वहां करिहा। कैसे बतावत हम चौकड़ा के भाव बा। मुनि दिहरा उपाय सारा भेद बतला, मुनि दिहरा उपाय सारा भेद बतला, बात कहल चेताय कहल जाय कोहल, मुनि दिहरा उपाय सब कहल चेताय सारा भेद बतलाय हो सिखाय कहल। वही थी जब भागे पात्र भैला व्यापार करे का हो बेटा सुना। भैला व्यापारी के भेष चल जा सुगनी चुन के देश, रामा सूर्यापति नरेश तब समझाए कहल, भोला माया के बनाए कहल जादू के थमा, सतरथिया दूल्हे भाई तब सिखाए कहल, आई कवनो बनाए तनी जाए खबर आए, आई कवनो बनाए तनी जाए खबर आए, मन जदुआ चला तब सिखाए कहल। बेटा बाबा जी कहलन हे लाल जा सुगनीपुर के देश, लेकिन एगो काम करिहा, एगो झोली देत बानी, उ झोली जमीन पे मत रखिया। और एगो बात पे बाबा जी बतौलन, एगो घोड़ा माया के बना के देते, वो घोड़ा इतना सुघर रही कि सूर्यापति घोड़ा के बड़ा शौकीन हो। आई घोड़ा तो आर बेच खरीदे बदे उ जरूर आई। दोनों भाई शर्त रख दिया, शर्त रखे का वही झोली अगर एक मुट्ठी ऐसा भर दा कि हमार झोली भर जाए सो घोड़ा हम दे। अजय तोरे नगर के मनई घोड़सवारी करी वही के घोड़ा। दोनों भाई पहुंचल हम व्यापारी के भेष बना के और घोड़ा लेके धीरे धीरे जात हुआ। अब वहां सूर्यापति सुगनीपुर के देश जब पहुंचल तब वहां सूर्यापति देखल घोड़ा मोहाइले में भय तमाशा गीत लगल। दोनों भाई जात हुआ वहां पहुंचे हुआ, वहां पहुंचल तो भय का गीत लगल। अरे झूलनिया के गुजवा, झूलनिया के गुजवा टूटल हो राजा, अटेसनिया से गड़िया छूटल हो राजा, अटेसनिया से गड़िया छूटल हो राजा, दोनों जने गईला। ए भैया हाथ में दोनों भाई वहां व्यापारी बन के जब गए सूर्यापति देखला हाथ मिलौल शर्त रखत हुआ का शर्त रखत हुआ भाव। अरे व्यापारी बन के
बात मान के वह बतावत हुआ का बतावत हुआ सुना राजन सत्य यह हो तो सिंह क्या कहत हुआ अरे मुट्ठी भर धन चाही झोली में भर के एक मुट्ठी ऐसा धन डाला कि हमार झोलिया भर जाए अरे मुट्ठी भर धन चाही झोली में भर के चाही घुड़सवार जे दिखाई दी चढ़ी के अरे राजा सब मंजूर कैला हो बाबू सकल बतिया के बतौले राजा मुट्ठी भर डालत डालत कई मुट्ठी डालत एक ही मुट्ठी के शर्त रहे देवाई चंद्राई सोचत हुआ कि मुट्ठी तो भरते ना हो ऐसा कठोर वचन बोला कि ताकि सुगनी जाए कि भैया के सुग्गा से मर्द बनाए दे सो लेके भागी हम आ कठोर वचन बोलत का हुआ जब भोजोली ना भराए तो ताना मारत हुआ देवाई चंद्राई आपको जाके राजा अपने बिटिया सुगनी के जना देते सुगनी आए के मर्द बना हमरे भैया के अलावा कोई घुड़सवारी करी न पाई ए भैया पापड़ के बोल बा बोलो भाई